हेलो गाइस, मैं हूं सौरभ और ये है बोट स्टोन 260 पोर्टेबल ब्लूटूथ स्पीकर। मैंने ये स्पीकर आज ही मंगाया है और चलिए आज हम इसे अनबॉक्स करते हैं। तो हम पहले इसकी सील ब्रेक कर लेंगे यहाँ से। यहाँ पे ये दोनों साइड पे ये सील लगी है इस पे और ये अब खुल गया है। ये स्पीकर मैंने अमेज़ोन से मंगाया था और ये 1 डे में ही डिलीवर हो गया। तो ये है एक पोर्टेबल ब्लूटूथ स्पीकर। ये देखने में बहुत कूल लग रहा है। अभी हम इसको रखते हैं और देखते हैं बॉक्स में हमें और क्या क्या मिलता है। तो हमें बॉक्स में ये एक वेलकम कार्ड मिल जाता है हमें बोट की तरफ से, जिसमें सारे कंट्रोलिंग सिस्टम के बारे में लिखा है। और हमें क्या मिलता है, हमें ये 1 ईयर का मैन्युफैक्चरर वारंटी कार्ड मिल जाता है। जो चलिए हम इसको यहाँ रख देते हैं और देखते हैं और हमें क्या मिला है। एक हमें USB to माइक्रो USB केबल मिली है हमें। ये हमारा कैमरा इस पर फोकस नहीं कर पा रहा। तो USB to माइक्रो USB केबल मिली है जो हमें चार्जिंग के लिए यूज़ हो जाएगी। तो और ये सारे फीचर्स लिखे हैं इस स्पीकर के कि इसमें क्या क्या फीचर्स हैं। तो बॉक्स हम अभी साइड रख लेते हैं और स्पीकर को देख लेते हैं। ये स्पीकर बहुत बढ़िया लग रहा है। ये है जैज़ी ब्लू कलर है। ये 2 कलर्स में आता है। एक और कलर होता है इसका चारकोल ब्लैक, बट ये कलर भी बहुत कूल लग रहा है। इसमें हमें एक लॉक मिल जाता है जिससे हम इसे बैग्स वगैरह में अटैच कर सकते हैं। ये लॉक ऐसे खुलता है और ये हमें इसकी बॉडी जो है हमारी प्लास्टिक है, रबर है और फैब्रिक है। ये ऊपर जो आपको दिख रहा है ये फैब्रिक है। साइड में बॉडी इसकी रबर है और प्लास्टिक का मिक्सचर है। और ये 4 वॉट के स्टीरियो स्पीकर्स हैं जिसमें एक्स्ट्रा बास है और बहुत तगड़ा इसका परफॉर्मेंस है। वो हम आगे अभी इसको प्ले करके देखेंगे। ये हमें IPX5.0 सर्टिफाइड मिल जाता है जो कि वाटर प्रूफ और शॉक प्रूफ को डिफ़ाइन करता है। और इस स्पीकर में हमें 2 चीज़ें मिल जाती है। एक माइक्रो USB मिल जाता है जिससे हम पोर्ट से हम चार्ज कर सकते हैं, और एक SD कार्ड पोर्ट मिल जाता है जिससे हमें इसमें सीधा मेमोरी कार्ड लगा के गाने प्ले कर सकते हैं। फुल चार्ज में लगभग 5 घंटे चल जाता है। और ये इसका रबर कवर है, इससे ये पैक हो जाता है। अभी इसमें और देख लेते हैं हम क्या है। ये इसका पावर बटन है, इसको लॉन्ग प्रेस करते हैं हम तो स्पीकर चालू हो जाता है। स्पीकर से कनेक्ट करने के लिए हमें ब्लूटूथ ऑप्शन में जाकर स्पीकर सर्च करना होता है। और ये हमारा बोट स्टोन 260 आ गया यहाँ पे। इससे हम कनेक्ट करते हैं तो हम कनेक्ट हो। नो कॉपीराइट सॉन्ग्स। ये हम यहाँ से इसका आवाज़ बढ़ा सकते हैं ये बटन को प्रेस करके। अभी ये फुल आवाज़ पे है। कोई हम सॉफ्ट म्यूज़िक बजा के देखते हैं एक।
biggest fashion sale is on. 50 to 80% off on top brands. Shop now on Myntra. सॉरी इसका इसकी आवाज़ बहुत तेज है। लॉन्ग प्रेस करके हम इसे ऑफ कर सकते हैं। तो आवाज़ के मामले में तो ये बहुत अच्छा स्पीकर लगा मुझे, और एक 500-600 स्क्वायर फीट के कमरे में ये एक स्पीकर ही काफ़ी है आवाज़ करने के लिए। तो अगर आपको ये वीडियोस पसंद आया होगा तो आप इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। देखते रहें लॉजिकल बे।